सो कैसे आप सभी को स्वागत है एक नई वीडियो में। आज की इस वीडियो में मैं आपको बनाना सिखाऊंगा हाउ टू मेक पैरेट फ्रॉम हार्ट शेप। सो अभी मैंने यहाँ पे हाफ वर्क कर लिया आप लोग के लिए। आप देख सकते हैं, आपको पहले कुछ इस तरह से बना लेना है, फिर सेम थिंग आपको दूसरे साइड करनी है। सब हम जल्दी से बनाते हैं दूसरे साइड का पैरेट। ओके, ओके गाइस, ओके। सो यहाँ पे अभी हमारा पैरेट बन चुका है और अभी हमें दूसरे वाले पैरेट की टेल ठीक करनी है। ओके, सो गाइस यहाँ पे अभी हमारा पैरेट जो है पूरा रेडी हो चुका है। बस अब इसमें आपको बनाने इसके नोज एंड आई। सो अभी हम जल्दी से इसकी नोज बना लेते हैं। इसकी नोज बनाना है अभी हमें। ओहो, इसकी नोज़ बनानी थोड़ी टफ हो सकती है गाइस। ओके, तो मैं अभी आपको नोज़ बना के मिलती। ओके गाइस, तो यहाँ पे अभी हमारा जो पैरेट है वो बन चुका है, आप देख सकते हैं। और अभी ओके, यहाँ पे अभी हमने डॉट इस साइड वाले के में डॉट नहीं किया है, हम डॉट कर लेंगे अब, बिकॉज उसके नोज़ में जैसे हमारी नोज़ होती है सेम टू सेम उसकी भी होती है, बट उसकी नोज़ हमसे छोटी होती है। आप देख सकते हैं, हमने अभी इसके मुंह भी बना लिया और माउस, इसकी आंखें भी बना ली हैं। और अभी हमें इसके पंख बनाने, बस अभी सिर्फ इसका पंख बनाना बाकी, फिर हमारी जो ड्राइंग है वो कंप्लीट हो जाएगी। ओके, तो आपको पंख बनाने के लिए कुछ नहीं करना है। ये जो आपका देख सकते हैं, ये जो हमने हार्ट बनाया है ना, इसके बीचों में सबसे पहले इसके बीच में एक लाइन खींच लेनी है आपने। उसके बाद आपको, और इसको हल्का आपको कर्व में रखना है गाइस। इसको आपने हल्का कर्व में रखना है। ओके, और उसके बाद हल्की हल्की लाइनें खींच देनी है हल्के हाथों से। ओके, ओके। सो गाइस, अभी हमने पैरेट बना लिया, आप देख सकते हैं। अब इसमें सिर्फ एक चीज़ बाकी है, जो है इनकी डंडी, मतलब पेड़ की डंडी जिसमें ये बैठते हैं। सो अभी उसको बनाने के लिए सबसे पहले आपको एक छोटी सी एक लॉग बनानी होगी। लॉग मीन्स पेड़ का जो वो होता है हमारा, क्या बोलते हैं, जिसमें लकड़ी को लॉग बोलते हैं इंग्लिश में। और इसलिए अब लॉग बनाना है आपको, इसके लॉग बना लेंगे आप अब। और इसको हल्का हल्का जिगजैग रखना है आपने, क्योंकि लकड़ी है तो ये तेरी जिगजैग रहती है, तो आपको हल्का हल्का जिगजैग कर लेना है। ओके, यहाँ पे अभी हमने जिगजैग कर लिया और उसके बाद हम ऐसे कर लेंगे यहाँ पे। ओके, सो गाइस, यहाँ पे अभी हमारी जो लीव्स है वो भी हमने बना लिया, आपको हम दिखाते हैं। ओके, सो अभी हमें थोड़ी सी लीव्स और बनानी है, बस अभी हमें एक लीव और बनानी है, फिर हमारी ड्राइंग जो है कंप्लीट हो जाएगी। अब आपकी मर्जी, आप कितनी भी लीव्स बना सकते हैं, बस मैंने आपको लीव्स दिखाने के लिए कि
कि आपको लीव्स कैसे बनानी है। हमने इसलिए सिर्फ 4 लीव्स बनाई हैं। आप देख सकते हैं ये हमारी ड्राइंग है जो हमारे कंप्लीट हो चुकी है। अब इसमें कुछ नहीं बचा है, बट अगर आप इसमें सन बनाना चाहे तो सन भी बना सकते हैं। बट अभी ड्राइंग के नाम के हिसाब से मैंने सिर्फ बनाया अपना पैरेट। और आप देख सकते हैं अच्छा भी लग रहा हो सकता है। इट्स आपके ऊपर है आपको कैसी लगी ड्राइंग। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।